सो गाइस, आज मैं लेकर आया हूँ आपके लिए 100+ साउंड इफेक्ट पैक, जो आपके वीडियोस को और भी ज्यादा इंगेजिंग बना देगा। इस पैक में मिलेंगे आपको न्यू एंड ट्रेंडिंग साउंड इफेक्ट, जो आप अपने वीडियोस में यूज कर सकते हो और अपने वीडियोस को और भी ज्यादा अमेजिंग बना सकते हैं। वो वीडियो को पूरा देखना, क्या पता आपको इसमें वो साउंड इफेक्ट मिल जाए जो आप कब से ढूंढ के परेशान हो चुके हैं। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं इसमें आपको कौन कौन से साउंड इफेक्ट मिलेंगे।